अगर आप करेंगे तो आपको पैसा 100% पैसा आएगा। 100% आपको कुछ ना कुछ ऐसी गुड न्यूज़ मिलेगी कि आपको समझ आएगा कि हाँ, हम वो कर रहे थे तो ये मिला है हमें। क्या करना है क्या नहीं करना है। राहु में सिर्फ आपको वॉशरूम क्लीन करना है अपना, वेडनेसडे को तो और खुद सैटरडे को। अच्छा अपना पॉट खुद साफ कर दो, अपना वॉशरूम जहाँ पे नहाते हो रोज वाइपर खुद मारना है, सुखा के रखना है वॉशरूम को, और स्मेल नहीं आनी चाहिए वॉशरूम से। कुछ भी अच्छा रूम फ्रेशनर कुछ भी अपना वहाँ पर लगा दो, है ना। और एक कटोरी में एक फिटकरी, एक खड़ा नमक जो रॉक सॉल्ट रहता है बड़ा वाला, डली वाला, और 5 लौंग फूल वाली, वो रख दो। एवरी सैटरडे चेंज कर दो, फ्लश आउट कर दो, फिर रख दो नया वाला, ऐसे करना।